हेलो, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज हम आपको बताने वाले हैं कि कुछ जीके के ट्रिक्स जो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित हो सकती हैं। तो आज हम उन ट्रिक्स के बारे में बात करेंगे जिनसे रिलेटेड एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप ध्यान से इन क्वेश्चनों को देखिए और ट्रिक्स को समझिए, नोट कर लीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। तो आइए देखते हैं ट्रिक। स्वतंत्रता आंदोलन का घटनाक्रम। स्वतंत्र आंदोलन का घटनाक्रम कैसे है, किस तरीके से है, कौन सा कब हुआ, पहले कौन सा घटना हुई, फिर कौन सी घटना हुई, इसे हम याद कैसे रखें, इसकी ट्रिक्स को देखते हैं। तो इसकी ट्रिक्स है, असहनीय चोरी हुई, सभी ने डंडे से नमक बना भारत छोड़ा। इसकी ट्रिक है, असहनीय चोरी हुई, सभी ने डंडे से नमक बना भारत छोड़ा। असहनीय चोरी हुई, सभी ने डंडे से नमक बना भारत छोड़ा। तो इसका मतलब है, असहनीय का मतलब अशोक आंदोलन 1920 पहले ये हुआ। चोरी चौरी चौरा कांड 1922। सभी सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930। दांडी मार्च 1930। नमक नमक सत्याग्रह 1930। भारत छोड़ो आंदोलन, भारत छोड़ो 1942। ये इनका क्रम है। पहले 1920, 1922, 1930, 1930, 1930। ये तीनों एक ही सन में हुए थे। सविनय अवज्ञा आंदोलन, दांडी मार्च और नमक सत्याग्रह। नमक सत्याग्रह ये 1930 में हुए थे। 1900 असहनीय माने असहयोग आंदोलन 1920। चोरी से चौरी चौरा कांड 1922। सभी से सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930। डंडे से दांडी मार्च 1930। नमक से नमक सत्याग्रह 1930। भारत से भारत छोड़ो से भारत छोड़ो आंदोलन 1942। भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ? 1942। नमक सत्याग्रह 1930। दांडी मार्च 1930। सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930। चौरी चौरा कांड 1922। असहयोग आंदोलन 1920। आप इस ट्रिक से स्वतंत्र आंदोलन के घटनाक्रम को याद रख सकते हो। अगर आप इसी ट्रिक्स की पीडीएफ फाइल चाहते हो तो डाउनलोड कर सकते हैं ऐप फिटजिट अकेडमी ऐप। फिटजिट अकेडमी ऐप प्ले स्टोर से जाकर आप डाउनलोड कर लीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सब्सक्राइब जरूर कर लें। थैंक यू, धन्यवाद।